الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج حمد نقايده सबक़ सबक़ नंबर सोलह तफ़ीम और तरकी के बारे में पढ़ेंगे यानी हर्फ़ को पुर और बारीक पढ़ने के बारे में हम इस सबक की को शुरू कायदों के हिसाब से पढ़ के आ चुके हैं और चैनल पे ये तमाम तजवीद के कवायद के साथ सबक के साथ ये वीडियो मौजूद है इसी चैनल रहमान इस्लाम पर आज हम जो सबक करेंगे वो सबक हमारा बारीक पढ़ने के बारे में है कि रा को हम कब बारीक पढ़ेंगे यानी रा के बारीक पढ़ने की सूतें रा के रा के नीचे ज़ेर या दो ज़ेर हो रा के नीचे ज़ेर या दो ज़ेर हो रा के नीचे जेर या दो जेर हो रा के नीचे हम इस तजवीद के कायदे को दो तीन दफ़ा पढ़ लेंगे ताकि हमें अच्छे अंदाज़ में याद हो जाए रा के नीचे ज़ेर यानी एक ज़ेर या दो हों इसी तरीके से आगे है रा साकीन।, रा साकीन से पहले जेर असली इसी कलमे में हो रा साकीन से पहले जेर असली इसी कलमे में हो रा साकीन से पहले जेर असली इसी कलमे में हो जेर असली क्या होता है अभी हम सबक पढ़ेंगे तो इनशल इसके अंदर वजाहत के साथ समझा दिया जाएगा आगे रा साकीन से पहले रा साकीन से पहले याए साकिना हो राह साकीन यानी रा पर जज़म हो और रा से पहले याए साकिना हो राह साकीन से पहले या साकिना हो तो रा को बारीक पढ़ेंगे रा के बारीक पढ़ने के बारे में हमने तीन सूरते पढ़ चुके हैं तीन कायदे पढ़ चुके हैं नंबर एक रा के नीचे जेर या दो जेर हो नंबर दो रा साकिन से पहले जेर असली इसी कलमे में हो नंबर तीन रा साकिन से पहले या साकिना हो सबक पढ़ लेते हैं أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واو نون زبر ون نون زبر نا व न अलिफ हा अलिफ़ ज़बर हन् जे री अब यहाँ पे रा के नीचे जेर है यहाँ पे जो रा है रहेंगे इस रा को हम बारीक पढ़ेंगे यहाँ पे हम इस रा को बारीक पढ़ेंगे सबक वापसी देखते हैं वाव नून जबर वन नून जबर ना, वन न, हा, अली, जबर नबर हे रे हरी यहाँ पे रा के नीचे जेर है रा को बारीक पढ़ेंगे वन नहारी। वन नहारी। आगे सबक देखते हैं रा जेर री जीम अलिफ जबर जीज दो पेश लुन रिज लुन रॉ जे रि जीम आलिफ जबर जिज लाम दो पेश लुन् यहाँ पे रा के नीचे जेर है और इस रा को भी हम बारीक पढ़ेंगे ये जो रा है रा के नीचे जेर है इस रा को हम बारीक पढ़ेंगे रा के नीचे जेर होने की वजह से रा को बारीक पढ़ेंगे रिच आगे सबक देखते हैं हमजा मीम जबर अम हमजा मीम जबर अम रा दो जेर रिन रा दो जेर ऋन अब यहाँ पे रा दो जेर यहाँ पे रा को हम बारीक पढ़ेंगे अम रिन अम रिन हमजा मीम जबर अम रा दो जेर रिन अम रिन यहाँ पे हम रा बारीक पढ़ेंगे हमने अभी रा बारीक की जो सूरते पढ़ रहे हैं इसमें जो हमने पहली सूरत पढ़ी थी रा के नीचे जेर या दो जेर हो तो उसकी मिसाल हमने यहाँ पर पढ़ी अब हम आगे सबक पढ़ते हैं के रासाकीन से पहले जेर असली इसी कलमे में हो ये जो हमने कायदा तजवीज का पढ़ा था राह के बारीक होने की सूरतों में जो दूसरे सूरत है अब हम इस कायदे को समझेंगे और पढ़ेंगे कि रा कीन यहाँ पर रा के ऊपर ये जो अलामत बनी हुई है इस अलामत को जजम कहते हैं इस अलामत को जजम कहा जाता है ये जो एक दाल की तरह छोटी सी एक अलामत है इसको हम जज़म कहते हैं अब रा साकीन जिस हर्फ पर ये जजमा जाए वो हर्फ़ शाकिन कहलाता है रा शाकिन से पहले बाग के नीचे जो जेर है वो जेर असली है जेर असली उस जेर को कहा जाता है जो कुरानी पाक में पहले से लगी हो उसको जेर असली कहा जाता है यहाँ पे सबक पढ़ते हैं और इंशाल्लाह वजाहत के साथ समझने की कोशिश करेंगे फाद ज़बर फसर बिर फिर फ़ौद जबर फा रा जेर बिर फस बेर फस, यहाँ पे रा साकिन से पहले जेर जी इसी कलमे में है यानी एक ही कलमे में रा है, रा है साकिन और इसी कलमे में जेर है जेर असली तो रा को हम बारीक पढ़ेंगे इसी की एक और मिसाल पढ़ लेते हैं समझ लेते हैं कि रा साकीन से पहले जेरे असली इसी कलमे में हो रा को हम बारीक पढ़ेंगे इसी की मिसाल काफ

यहाँ पर रा साकीन से पहले जेरे असली इसी कलमे में होने की वजह से राह को हम बारीक़ पढ़ रहे हैं यहाँ पे जो राह है राह पर ये जज़म बना हुआ है यानी रा पर यह अलामत लगी हुई है यहाँ पर जजम है रा साकीन के ऊपर यहाँ पर जजम है और राह साकीन से पहले जेर यहाँ जो जेर दी गई है ये जेर क़ाफ़ मीम पेश कुम, फा जबर फ़ा कम फ़ा हमजा नून जबर आ কুম ফ জাল রে জি কুম ফ আি কফ মী পেশ কম ফা জবর ফম ফা হমজা নবর আাল র यहाँ पर रा सान से पहले जेरे असली इसी कलमे में होने की वजह से रा को बारीक पढ़ेंगे आगे सबक देखते हैं हमने बारीक पढ़ने की दो सूरतें पढ़ चुके हैं समझ चुके हैं अब हम रा बारीक की तीसरी सूरत पढ़ेंगे कि रा साकिन से पहले याए साकिना हो तो ये कायदा किस अंदाज़ में होगा कि राह भी साकिन हो और उससे पहले या भी साकिन हो दो साकिन हो तो ये हालत वफ़ के अंदर हमें दिखाया जा रहा है समझाया जा रहा है कि रा के ऊपर जो दो पेश की तनवीन लगी हुई है दो पेश लगे हुए हैं ये हालत वफ़ में जसम से बदल जाने की वजह से रा को हम यहाँ पर साकिन करके पढ़ेंगे और ये साकिन या साकिन दो साकिन जमा हो जाएंगे तो साकिन से पहले या ये साकिना हो रा को हम बारीक पढ़ेंगे हा या जबर हई रा दो पेश रुन খৈর হ ইয়া জবর খুপেশন্ই রুন্ হে ওফ খ আগে ওফ খবর খুপেশ রুন্ই রুন্ আগে ওফ आगे सबक देखते हैं नून जबरना दाल जबना जी रॉ दो पेश रुन नुन आगे वफ गोला आया, अलामत लगी हुई है वफ़ की दायरा बना हुआ है आगे वफ़ वफ करने की सूरत में रा के ऊपर जो पेश की अलामत है ये हटा कर इसकी जगह जज़म लगा दिया जाता है और राह को साकिन करके यानी राय साकिना करके पढ़ा जाता है तो साकिन से पहले या साकिन होने की वजह से रा को हम बारीक पढ़ते हैं नदीर, आगे वफ़ यहाँ पे हमारा सबक मुकम्मल हुआ अल्लाह रब्बुल इज़त आपको मुझे अपने हफ्ज़ अमान में रखें ख़ुद भी दीन का इल्म हासिल करते रहें दूसरों को भी ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हम सब अपना कुरान अच्छा और आसान अंदाज में पढ़ सकें कुरान अच्छा आसान अंदाज में पढ़ सकेंगे तो इबादत करने में भी मज़ा आएगा और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारी तमाम इबादात को अपने बारगाह में कबूलियत का दर्जा फरमाए दोनों जहाँ की नेमतें रहमतें बरकतें हम सब को अतः फरमाए हम सबको रब्ल अपने हफ्ज़ अमान में रखें इस दुआ के साथ के अल्लाह आप आपको मुझे अपनी रहमतों में रखे असलमकम वरह वबरक़